हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो दोस्तों देखिए, हमारे पास आ गया है छोटू सा स्पीकर, जो कि एम जेड कंपनी का स्पीकर है दोस्तों। बिल्कुल छोटू सा है और साउंड वगैरह भी अच्छी है इसकी। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या होगी, देखिए ऑन तो होता है, लेकिन ऑन होने के बाद यहाँ पे आपको साउंड सुनाता हूँ मैं। देखा सुनिए अपने साउंड, इसकी बिल्कुल फट के आवाज़ आ रही है, तो मतलब इसके स्पीकर में प्रॉब्लम हो चुकी है। तो अब इसको खोलते हैं। देखिए खोलना बिल्कुल इसको आसान है। यहाँ से आपको ओपनर लेना है, क्योंकि यहाँ पे कोई नट वगैरह ऐसे उन्होंने दे नहीं रखा है। सीधा यहाँ से लॉक के उससे ही बंद हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए ओपनर से हमने इसको सीधा डायरेक्ट खोल लिया। और यहाँ पे खोलने के बाद आपको दिख रही होगी एक प्लेट और बैटरी। और देखिए यहाँ पे बैटरी के ऊपर यहाँ पे 4 तारे हैं, जैसे कि 2 तारे बैटरी की होगी, 2 तारे स्पीकर की होगी है। तो बैटरी इसमें ये देख रखी है, छोटी सी लिथियम बैटरी दे रखी है, जो कि स्मार्ट वॉच वगैरह में आती है दोस्तों। उससे थोड़ा सा साइड बड़ा है, शायद 500 mAh की होगी। तो इसको देखिए, अब यहाँ से इसके ऊपर ये हार्ड पन्नी इस पर लगा रखी है उन्होंने गम के साथ। तो इस गम को उतारेंगे, उतारने के बाद इस हार्ड पन्नी को यहाँ से निकालेंगे। तो अगर हिट करते हैं तो शायद ये पन्नी ख़राब भी हो सकती है, इसलिए इसके पहले गम को उतार लेंगे, या हल्की हिट करेंगे, बिल्कुल हल्की नॉर्मल सी। तो उसको करने के बाद अपना इसके गम को उतार लेंगे। तो देखिए, जो हमने इसकी एक वीडियो बनाएंगे अनबॉक्सिंग की, जो हमको आप दिखा रहे हैं टूल, इसके एक वीडियो बनाएंगे अनबॉक्सिंग की, आप देख लेना, जो कि हमने इसको यूज़ कर रहे हैं। तो इससे अब क्या है कि ये इसलिए लेके आए थे दोस्तों, क्योंकि काफ़ी चीज़ें आती हैं रिपेयर होने के लिए। तो जैसे कि हम हाथ से या चिमटी से इनको गम को साफ़ करते हैं तो काफ़ी टाइम लग जाता है, या फोल्डर वगैरह आते हैं दोस्तों, उन पे गम लगी होती है, उनको साफ़ करना होता है। तो इससे क्या होता है कि मशीन से बिल्कुल जल्दी ही साफ़ हो जाता है। तो इसकी अनबॉक्सिंग की वीडियो बनाएंगे, आपको दिखाएंगे कि कैसे मैंने उसको किया था, खोला था, क्या क्या इसके सामान निकला है और कैसे इसको यूज़ करना है, वो सारा आपको उस वीडियो में बता देंगे। तो वीडियो देखना। तो देखिए, इसको हमने फटाफट यहाँ से इसको अच्छी तरह रगड़ के इसको साफ़ कर लिया है। तो साफ़ करने के बाद देखिए, चिमटी इसके अंदर डाल लेंगे, आराम से चिमटी डाल के साइड से इसको ऊपर उठाने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, अभी बिल्कुल आराम से उतर जाएगा, क्योंकि गम है, हमने सारी इसको साफ़ कर दिया गम को। और उतारते ही देखिए यहाँ पे बाहर आ चुका है, और अंदर हमें दिख रहा है एक स्पीकर। तो यहाँ पे तारे देख लेते हैं, तारे वगैरह सही लगी हुई है, तो इसको एक बार निकालते हैं। तो देखते हैं किस साइड से निकलेगा, इसकी ये जाली बाहर निकल के स्पीकर बाहर आएगा या कैसे बाहर आएगा, एक बार देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं जाली को भी निकाल के। बाकी जाली इसकी काफ़ी हार्ड है, निकल नहीं रही है, शायद ये भी अंदर से गम के साथ चिपका रखी होगी। तो इसको भी शायद इसको रहने देते हैं, इसको नहीं निकालते हैं। स्पीकर को हिला के देखते हैं कि स्पीकर को थोड़ा बहुत पेचकस की मदद से, चिमटी की मदद से इसको इस तरह दाएं बाएं थोड़ा ऊपर की तरफ हिला के देखेंगे। तो देखिए, यहाँ पे हिलाते ही ये अपना हिलना स्टार्ट हो चुका है, काफ़ी ये गम के साथ चिपका हुआ है। तो बिल्कुल चारों तरफ से इसको थोड़ा थोड़ा ऐसे हिलाते रहेंगे, जिससे कि इसकी गम नीचे छूटनी स्टार्ट हो जाएगी। फिर इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो बाहर निकालते हैं, देखते हैं कि निकल जाएगा कि नहीं बाहर ऐसे ही। तो इसको फटाफट निकालते हैं बाहर और चेक करेंगे कि क्या खराबी है इसके अंदर, कैसे हम इसको ठीक कर पाएंगे। तो जो आवाज़ आ रही है इसकी फट की, वो जब खुलेगा पूरा, उसके बाद ही चेक होगा स्पीकर में प्रॉब्लम है कि चीज़ में प्रॉब्लम है। वो तो पूरा खुल जाएगा तभी पता लगेगा। तो यहाँ पे देखिए, हमने इसको स्पीकर को निकाल लिया बाहर, और इसके अंदर जितनी गम रह गई है उनको भी आप साफ़ कर लेना, ताकि आपको अच्छी तरह जब इसको निकाल लें तो इसको फिट करें तो सही तरह फिट हो जाए। और ये जाली भी इसके अंदर से गम के साथ चिपका रखी है, इसलिए वो जाली बाहर नहीं आ रही थी। तो देखिए, अब करना क्या है, देखिए स्पीकर को चेक कर लेना कहीं से क्या खराबी तो नहीं। यहाँ पे हमें खराबी पता लग चुकी है, तो मैं आपको दिखाता हूँ क्या खराबी है इसमें। तो जो इसका स्पीकर है, देखिए आपको दिख रहा होगा, तो इसका ये कपड़ा ऊपर का यह फोम है, ये टाइप ये फट चुका है सारा। यहाँ से देखिए आपको दिख रहा होगा सारी तरफ से। तो इसलिए इसकी आवाज़ थी जो फट के आ रही थी। तो इसमें करना क्या पड़ेगा, इसको इसमें या तो स्पीकर सेम ऐसा स्पीकर मिलता है तो चेंज कर देंगे। अगर ऐसा स्पीकर ना हो तो कोई भी मोबाइल का हैवी स्पीकर होगा, जो काफ़ी जो चाइनीज़ फ़ोनों में आते हैं स्पीकर दोस्तों, वो इसमें लगा सकते हैं। उससे क्या है, इसके अंदर फिटिंग भी आ जाएगी और साउंड भी कंप्लीट बराबरी बनेगी। थोड़ा वो 19-20 का फ़र्क मिलेगा। या फिर मार्केट में ऐसा स्पीकर पता करेंगे, अगर ऐसा स्पीकर आता होगा वो लगा लेंगे। भाई बोलेगा तो भाई मुझे तो ऐसे लगवाना, तो फिर इसको ऑनलाइन भी ट्राई कर सकते हैं। जैसे ही हमें मिलेगा तो ये लगा लेंगे। बाकी जुगाड़ बना के देखते हैं, इसमें कोई और स्पीकर फिट करके देखते हैं। अगर वो स्पीकर फिट करके इसमें कैसी साउंड आती है, अगर वो साउंड अच्छी होगी तो फिट कर देंगे। तो हमने देखिए कि चाइनीज़ मोबाइल में ऐसे स्पीकर आते थे ये। तो ये अपना पूरा बेस वाला स्पीकर दोस्तों, इसमें बेस भी बनता है और आवाज़ भी आती है। तो ये एक स्पीकर था जो हमने, इस पे हमने यहाँ पे एक गम लगा के रख दिया इसके ऊपर। तो और इसको 24 घंटे के लिए रख देंगे, ताकि देखेंगे अगर ये इस गम लगा के सूख जाते हैं, दोबारा इसको फिट करके देख लेंगे। अगर ये फिट होके अगर ये इसकी साउंड अच्छी आती होगी तो इसको फिट कर देंगे, नहीं तो ये स्पीकर हमने इसमें डाला है तो इसकी साउंड भी ठीक है दोस्तों। बस थोड़ा ही फ़र्क है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है। 2-3 पॉइंट का फ़र्क लगा सकते हो, वो फ़र्क है। बाकी बिल्कुल हमने इसको यहाँ पे टेप लगा के इसके अंदर इस तरह लगा के देख लेंगे एक बार फिटिंग करके। अगर साउंड सही बनती होगी तो दिखा लेंगे कस्टमर को, भाई साउंड ऐसी आ रही है। तो अगर वो कहते हैं कि ठीक है चल जाएगा काम, तो ठीक है दोस्तों। नहीं तो जो दूसरा इसका जो ये वाला स्पीकर है, इस पर हम गम लगाई है। अगर ये गम लगाने के बाद ये सही तरह हो जाता है तो वो भी लगा के देख ले इसमें, अगर सही आवाज़ आएगी तो वो फिट कर देंगे। अगर भाई बोलेगा कि भाई इसकी साउंड सही नहीं आ रही है, तो इसमें फिर क्या करेंगे, कोई मार्केट से देखेंगे, दिल्ली मार्केट से या कोई ऐसा स्पीकर मिलेगा तो सेम स्पीकर लगा के देख लेंगे इसमें। तो अब करना क्या, देखिए दोस्तों, यहाँ पे इसको देखिए इसकी हार्ड पन्नी को यहाँ पे लगाना है। और लगाने के बाद इसको ग्लू गम से बिल्कुल यहाँ पे अच्छी तरह चिपका देंगे, या ग्लू गम लगा ले, या कोई भी एल्फी मत यूज़ करना यहाँ पे।
एल्फी का यूज़ नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पे ग्लू गम का यूज़ हो जाएगा। या आप डबल टेप तो आप स्पीकर वगैरह पे लगा सकते हैं, बैटरी भी लगा सकते हैं। जैसे बैटरी यहाँ से लूज होगी तो यहाँ पे लगा सकते हैं इसको चिपका के, तो चिपकाने के बाद इसको यहाँ पे सेट कर सकते हैं। और ग्लू गम बेस्ट है यहाँ पे इसको हार्ड पन्नी चिपकाने के लिए, क्योंकि ग्लू गम आराम से उतर जाती है। या दूसरी जो गम लगाए हैं फोल्डर प्लास्टिक पेस्ट लगाएंगे तो उसमें थोड़ा आपको वेट करना पड़ेगा सूखने के लिए। तो ग्लू गम है कि आपको 1-2 मिनट ही लेती है, ज़्यादा 5 मिनट ले लेगी, उसमें सूख के हार्ड हो जाती है और उसको पकड़ बना के रखेगी। तो यहाँ पे देखिए जैसे कि हमने इस पर बबल टेप, यहाँ पे डबल टेप लगा दिया है ताकि बैटरी इसको चिपके रहे। तो इसको यहाँ पे अच्छी तरह इस तरह फिट कर लेंगे, और फिट करने के बाद अपना पीछे का बैक जो है इसका प्लेट वाला हिस्सा है उसमें तो लॉक लगे हुए हैं, सीधा उसको दबाएंगे तो लॉक की तरफ फिट हो जाएगा, और ये बिल्कुल लॉक हो जाएगा। तो खोलना मैंने आपको तरीका बता दिया, फिटिंग करना बता दिया, क्या खराबी थी, स्पीकर की खराबी थी वही बता दिया दोस्तों। तो आप भी इन चीज़ों को आप घर पे खोल के देख सकते हैं कि क्या खराबी। अगर आप वीडियो कंप्लीट देखें तभी आप खोलने की कोशिश करें, अगर ना खोले तो आप मुझे कॉन्टैक्ट करें, फिर आप मुझे कोरियर कर सकते हैं, जिससे कि मैं आपको चीज़ ठीक करके दे दूँगा। तो देखिए इसकी साउंड वगैरह भी ठीक आ रही है, बुक क्या आ रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब आपको करना क्या है, वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब जिसने नहीं किया, और बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कर लें ताकि आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आए और वीडियो देख सके आप। तो मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।